6.5 फुट पर ऑर्डर एक डेडली हैंडल कोम्बो। कोम्बो लिया था वसीम भाई के पास से, पूरा वसीम भाई के पास से कोम्बो लिया था। ये आज का सेटअप था और ये आज का शिकार है उसके साथ में। ये जॉइंट साइड्स कबरा लगा है हम लोग को अभी, देखो ये कबरा लगा है।